गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, यू आर वेलकम इन आरो वाटर सपोर्ट चैनल। देखिए ये पंप है और इससे काफ़ी तेज़ आवाज़ आ रही है। तो ये किस कारण से होता है? बहुत सारा कमेंट आता है कि मेरे पंप से आवाज़ आ रहा है, तो किस कारण से होता है तो मैं आपको यही दिखाना चाहता हूँ इसमें। तो इसके लिए सबसे पहले इसको खोलना पड़ेगा। तो ये सब कनेक्शन किया हुआ है, मैं इसको डिस्कनेक्ट कर देता हूँ तब तक। और इसका जो पानी से कनेक्शन है मैं वो भी निकाल देता हूँ। एक कूलर के पंप से कनेक्शन इसका किया हुआ था। अब इसका जो इसमें 3 बड़ा बोल्ट है, मैं सिर्फ उसको खोल लेता हूँ और देखेंगे हम इससे कि तीनों बड़ा बोल्ट खोलने के बाद अगर पंप हेड इजली निकल जाता है तो तीनों छोटा जो बोल्ट है उसको खोलने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ज़बरदस्ती हेड को नहीं खींचना चाहिए, नहीं तो उसका टेफ्लॉन गैस्केट ढीला हो सकता है। और ये इजली निकल गया है ये। और इस बेयरिंग में कोई ऐसा आवाज़ नहीं है, ये बिल्कुल फ्री है। टी हैंडल के हेल्प से मैं इसको ढीला कर लेता हूँ। और ये खुल चुका है। और ये थोड़ा सा और खोलना होगा मुझे इसको। मैं देखता हूँ इसमें गैप बना करके, और थोड़ा सा इसको मैं पुश करूँगा तो हो सकता है निकल जाए। और एक गैप बन गया है। और मैं इधर नीचे से दोनों तरफ से फंसा कर मैं इसको निकालने की कोशिश करता हूँ। और ये निकला, लेकिन दोनों तरफ से निकल चुका है, कोई बात नहीं है। दोनों बियरिंग चेक हो जाएगा ऐसे। और इधर का बियरिंग बिल्कुल सही है। और इधर वाला जो बियरिंग है इसी में आवाज़ है। इस बेयरिंग को चेंज करना होगा। इसके लिए मुझे इसको निकालने की ज़रूरत पड़ेगी। पहले तो इसको निकालना होगा आर्मेचर को, इसको इसमें से। जब तक हम निकालेंगे नहीं तब तक कैसे होगा। तो मेरे पास एक बड़ा सा पंप का ये जो ड्राइव असेंबली है, मैं इस पर रख के मैं इसको ठोक करके देखता हूँ इजली निकलता है कि नहीं। अगर इजली निकल गया तो काम जल्दी हो जाएगा। और ये नीचे आके सट गया है, तो फिर मैं इसको अब नीचे रख लेता हूँ और तब मैं इसको ठोकूँगा। और अब मैं इसको देखता हूँ इसके मार्क कर इस पर। और ये निकल चुका है। अब मुझे इसका जो बियरिंग है उसको मुझे निकालना है। तो मैं इसी पर रख करके इसको ठोकता हूँ ताकि निकल जाए। मैं इस बियरिंग को लगाऊंगा और ये बियरिंग बिल्कुल स्मूथ है, तो इसको इसमें ठोक देते हैं जैसे पुराना वाला ठोका हुआ था वैसे। इसको बराबर बराबर ठोकेंगे। और इसमें टाइट फिटिंग होना चाहिए इसका। एक हैमर आता है जो सॉफ्ट होता है, और उससे ठोका जाए तो अच्छा है, नहीं तो इससे दाग आने का संभावना रहता है। तो अभी तो मेरे पास वैसा कोई हैमर नहीं है। अब इसकी सेटिंग करना है मुझे। इसमें से निकले नहीं, हाथ चप्पे नहीं, तो मैं इसमें हथौड़ी का जो ये बेट है, मैं उसके हेल्प से इसको जांच करके तो मैं इसको फंसाने की कोशिश करता हूँ। और अब मैं इसको सीधा करता हूँ ताकि ये बिजली
अंदर चला जाए। और इसमें घाट दिया हुआ है, इस घाट को मुझे उठाना है और ये बैठ चुका है। और अब मैं इसको देखता हूँ इसमें फंसा करके सही से फंस पा रहा है कि नहीं। और इसमें भी घाट है, शाफ्ट का जो घाट है उसको मैच कराना है मुझे। मैं इसको मैच करा लेता हूँ। और ये इसके अंदर में मुझे इसको ठोकना होगा ताकि ये अंदर में चला जाए आसानी से। और मैं देखता हूँ अब इसको इस पे रख के ठोक करके ये जाता है कि नहीं अंदर। और चला गया ये। और अब मुझे इसमें ये बोल्ट डालना पड़ेगा, जैसे बोल्ट पहले डला हुआ था। और ये फंस गया है। और अब मुझे इसको टाइट करना है। इस बिट के हेल्प से मैं इसको टाइट कर लेता हूँ, टी हैंडल और बिट के हेल्प से। एक और है मेरे पास इसका बोल्ट, उसको भी मुझे डालना है इसमें। इसको भी इसी तरीके से नोज प्लायर से सीधा पकड़ेंगे और सामने लाएंगे, फिर फंसाएंगे इसको। और ये फंस चुका है। और इस टी हैंडल के हेल्प से और बिट के हेल्प से मैं इसको इसमें टाइट कर देता हूँ। और मैं अब इसको मैनुअली फुल टाइट कर देता हूँ। और अब मैं इसको देखता हूँ रन करके। मैं इसको चेक करके देख लेता हूँ इसमें पावर दे करके कि ये सही से काम कर रहा है कि नहीं, यानी कि इसके जो बियरिंग में जो आवाज़ था वो कंट्रोल हुआ है कि नहीं। और ये पावर देने के बाद स्मूथ चल रहा है और ये पकड़ में भी नहीं आ रहा है, यानी कि ये बिल्कुल सही फिटिंग आई है इसकी। अब मैं इसको देख लेता हूँ इसमें फिट करके। तो इसका जो घाट होता है शाफ्ट का और हेड के अंदर जो टेफ्लॉन गैस्केट होता है उसका, दोनों को मैच कराएंगे। और अब मैं इसको टाइट कर लेता हूँ इसको। इसमें मैं एक जो इसका होल्डर है मैं इसको लगा लेता हूँ पहले, और इसके हेल्प से मैं इसको टाइट कर देता हूँ। सामने सामने लाएंगे, इसको टाइट करेंगे। और ये नीचे वाला जो बोल्ट है मैं उसको भी पहले सामने सामने, और फिर ये पीछे वाला पूरी तरह टाइट हो चुका है। और ये छोटा वाला बोल्ट है मैं उसको भी चेक कर लेता हूँ ये टाइट है कि नहीं। अब मैं देखता हूँ इसमें पानी दे करके इसका इन आउट में चेक कर लूँ, ये इन है। और इसका आउटपुट का ये पाइप, और अब मैं इसमें इसका जो कनेक्शन है
इसे करना पड़ेगा ताकि मैं इसको चालू कर सकूं। और तब मैं एक जग ले लेता हूं और इसमें मैं इस पानी को निकाल कर देखता हूं इसका क्या पोजीशन है, ये पानी आ रहा है कि नहीं सही से। और देखिए पानी आने लगा है और मुझे देखना है इसका प्रेशर। तो प्रेशर मीटर है मेरे पास, मैं इसके हेल्प से मैं इसको चेक कर लेता हूँ इसमें कितना प्रेशर है। और ये प्रेशर लगता है कि बहुत ही अच्छा खासा प्रेशर होगा इसमें। तो मैं इसको इसमें देख लेता हूँ, इसको बंद करके कितना प्रेशर शो हो रहा है इसमें। और इसमें जो प्रेशर आ रहा है वो लगभग 180 के आसपास आ रहा है। काफ़ी मस्त प्रेशर है, देख सकते हैं आप। तो आज इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आपने हमारे इस वीडियो को अंत तक देखा इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।